Jai Hind students. So welcome to online class. Welcome to online class. Ring Out Wild Bells. Okay, which is written by Alfred Lord Tennyson. So let us study about the poet. Alfred Lord Tennyson was the poet laureate of Great Britain during Queen Victoria's reign. This is a special honor given by the monarch of the United Kingdom. Tennyson still remains Britain's most popular poet. Tennyson also excellent in writing short lyrics such as Break, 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 The Large of the Light Brigade and Crossing the Bar. He also wrote long verses based on classical mythological themes such as Ulysses. Okay, so this is the small introduction of Alfred Lord Tennyson. He was a poet laureate of Great Britain during Queen Victoria. मतलब क्वीन विक्टोरिया के रेंज के वो कवि थे और वो स्पेशल ऑनर दिया गया था बाय द मोनार्क ऑफ द मोनार्क मीन्स किंग ऑफ द यूनाइटेड किंगडम. वो द टेनिसन स्टिल रिमेन्स ब्रिटेन्स मोस्ट पॉपुलर पोएट. वो अभी भी वो ब्रिटेन के मोस्ट पॉपुलर पोएट में से जाने जाते हैं. एंड ही वॉज एक्सलेंट इन शॉर्ट लिरिक्स मीन्स सॉन्ग्स सच एज ब्रेक ब्रेक ब्रेक. वो सॉन्ग्स भी लिखते थे. सो दीज आर दम. सो इन दिस पोएम the poet wants to tell that the old year is going and the new year is coming. Okay, so we should leave the things which was held in the old year and now we should थिंक फॉर द अपकमिंग थिंग इन द न्यू ईयर. हमें अब पुरानी चीज़ों को भूल जाना चाहिए और नई चीज़ों को न्यू ईयर में याद करना चाहिए. रिंग आउट वाइल्ड बेल्स टू द वाइल्ड स्काई, द फ्लाइंग क्लाउड, द फ्रॉस्टी लाइट, द ईयर इज डाइंग इन द नाइट, रिंग आउट वाइल्ड बेल्स एंड लेट हिम डाई. द पोएट इज सेइंग दैट रिंग आउट वाइल्ड बेल्स, जो ईयर बीत रहा है उसको भुला दीजिए, वाइल्ड बेल्स को रिंग कीजिए. बिकॉज द ओल्ड टू द वाइल्ड स्काई, बिकॉज कि जो ओल्ड ईयर है वो जा रहा है. ठीक है. और रिंग करिए वाइल्ड बेल्स क्योंकि न्यू ईयर आ रहा है. तो जब हम कोई सेलिब्रेट करते हैं, कुछ करते हैं, तो हम बेल रिंग करते हैं, डांस करते हैं ना. सो टू सेलिब्रेट न्यू ईयर ईव पर ये पोएट वांट्स टू से कि हमें सेलिब्रेट करना चाहिए क्योंकि न्यू ईयर आ रहा है. द फ्लाइंग क्लाउड, द फ्रॉस्टी लाइट. फ्रॉस्टी मीन्स जो स्नो फ्रॉस्ट होता है, पिघलता है ना, बर्फ़ पिघलती है. तो द फ्लाइंग क्लाउड्स फ्लाई कर रहा है. ईयर इज़ डाइंग इन द नाइट. नाइट में मतलब 31 दिसंबर की नाइट में ईयर चला जाएगा एंड 12 मिड नाइट पे हमारा न्यू ईयर स्टार्ट हो जाएगा. रिंग आउट वाइल्ड बेल्स एंड लेट हिम डाई. ओल्ड ईयर को डाई करना चाहिए. ओल्ड ईयर में जितनी भी प्रॉब्लम्स थी, सब कुछ था, लेट it should be die in the old year only. The poet is happy that the new year is coming. Ring out the old, ring in the new, ring happy bells across the snow. The year is going, let him go, ring out the false, ring in the true. Since it is winter season, तो चारों तरफ स्नो होता है, ठंड होती है बहुत ज़्यादा. ओके, तो रिंग आउट द ओल्ड, रिंग इन द न्यू, मतलब ओल्ड बेल्स को रिंग करो और न्यू ईयर को वेलकम करो. रिंग हैप्पी बेल्स अक्रॉस द स्नो. स्नो के चारों हैप्पी बेल्स मतलब ठंड में अक्रॉस द स्नो. जैसे कि और दूसरे या हमारे कंट्री में भी बहुत जगह बहुत स्नोफॉल होता है ना ठंड में, बर्फ़ में. तो वो कह रहे हैं कि हमें हैप्पी बेल्स को रिंग करना चाहिए. वी शुड बी हैप्पी. द ईयर इज़ गोइंग, लेट हिम गो. जो ओल्ड ईयर जा रहा है उसको जाने दो. रिंग आउट द फॉल्स, रिंग इन द ट्रू. मतलब फॉल्स जो थिंग है, अब जो भी बुरी चीज़ें हैं वो उनको पीछे छोड़ दो और जो नई चीज़ें और अच्छी चीज़ें, ट्रू चीज़ें होने वाली हैं, उनको अपने लाइफ में आगे उनका स्वागत करना चाहिए. Ring out the grief that saps the mind, for those that were here we see no more. Ring out the feud of rich and poor, ring in redress to all mankind. Ring out the slowly dying cause and ancient forms of party strife. Ring in the nobler modes of life with sweeter manners, purer laws. So the ring out the grief that saps. The grief means sadness. ये देखिए, ग्रीफ मीन्स सैडनेस और सैप्स मीन दैट टेक अवे स्ट्रेंथ फ्रॉम समवन और समथिंग. मतलब हमें अपने माइंड से, अपने आप से ग्रीफ, उस सैडनेस को हटा देना चाहिए जो हमारे माइंड की स्ट्रेंथ को कम करता है. मतलब हम बहुत सैड हो जाते हैं तो हम कुछ भी नहीं सोच पाते हैं. ओके, फॉर दोज दैट हियर वी सी नो मोर. जिसका कोई भी अब कोई यूज़ नहीं है. न्यू ईयर आ रहा है, न्यू ईयर के संग न्यू होप्स आ रही हैं, न्यू थिंग आ रही है, न्यू विशेज़ आ रही हैं. हमें उनका स्वागत करना चाहिए. रिंग आउट द फ्यूड ऑफ रिच एंड प्योर. फ्यूड मीन्स a bitter quarrel that has existed
फॉर ए लॉन्ग टाइम बिटवीन टू पीपल और ग्रुप्स कॉजिंग ए लॉट ऑफ एंगर और वायलेंस। मतलब जो रिच और पुअर के बीच में एक डिस्टेंस बना हुआ है उसको दूर कर देना चाहिए, जिसकी वजह से एक अमीर और गरीब, रिच एंड पुअर के बीच में, दो लोगों के बीच में जिससे क्वेरल होती है और एक पूरे मैन काइंड पे एक बहुत बड़ा वो लगता है, क्वेश्चन मार्क लगता है, और क्या होता है, बहुत सारे एंगर और वायलेंस होते हैं, तो इन्हें दूर कर देना चाहिए। रिंग इन रेडरेस टू ऑल मैन काइंड। रेडरेस मीन्स टू गेट सेट राइट समथिंग दैट हैज़ गॉन रॉन्ग। मतलब मैन काइंड के लिए एक अच्छी चीज़ों को करना चाहिए। जैसे यहाँ पे एक न्यू यू कैन से कॉन्स्टिट्यूशन, न्यू रूल को या रिजोल्यूशन को करना चाहिए जो एक मैनकाइंड के लिए अच्छा हो। रिंग आउट ए स्लोली डाइंग कॉज रिफर्स टू ओल्ड फैशन कस्टम्स दैट एंड प्रैक्टिस दैट कम इन द वे ऑफ प्रोग्रेस। ठीक है, यहाँ पे क्या है, जैसे ओल्ड ट्रेडिशन फैशन को लेके चलते हैं, नहीं हम ऐसे नहीं करते हैं, वैसे नहीं करते हैं, तो वी शुड बी चेंज एज पर द थिंग्स। जैसे जैसे चीज़ें होती थी समय के साथ चेंज करते रहना चाहिए। तो रिंग आउट स्लोली डाइंग कॉज मतलब जो चीज़ें बीत गई हैं उनको भुला देना चाहिए, उनको लेके बैठे नहीं रहना चाहिए कि नहीं हमारे साथ ऐसा हुआ तो हम भी ऐसा ही करेंगे या यही एक फॉलो होता आ रहा है। नो, वी शुड बी चेंज। एंड एंशियंट फॉर्म्स ऑफ पार्टी स्ट्राइव रिंग इन द नॉबलर मोड्स ऑफ लाइफ विथ स्वेटर मैनर्स प्योरर लॉज। ठीक है, और जितने जो भी एक वॉयलेंट और एंग्री डिसएग्रीमेंट, मतलब जो एंशियंट पार्टीज़, पॉलिटिकल पार्टीज़ जिनको लेकर के हम लोग चल रहे हैं उनको भी हमको दूर कर देना चाहिए। एक नॉबलर एक मोड्स लाइफ एक हमको फॉलो करनी चाहिए। Now I am going to explain you the rhyming scheme here. So what is the rhyming scheme here? Ring out wild birds to the wild sky, sky A, and then light B, night. Light and night क्या हो गया, तो A B B, sky and die, A B B A। ये फर्स्ट स्टेंजा का। सेकेंड स्टेंजा, रिंग आउट द ओल्ड रिंग इन द न्यू। यहाँ क्या हो गया, A, then across the snow, new word B, new snow go B, एंड न्यू ट्रू ए बी बी ए। यहाँ पे आ जाएगा माइंड ए, मोर बी, पुअर सी, मैन काइंड ए, कॉज डी, माइंड मोर पुअर, स्ट्राइफ लाइफ ई, लॉज कॉज लॉज। Okay, so you can see this is the rhyming scheme of this poem.